अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं ज़ुबैर तुसां ॾे पे यूट्यूब चैनल। उम्मीद करना सारे दोस्त खैरियत नाल हो सो। जी दोस्तों, अज मैं एक सिरप घेन को आया जैदा ना है एसीफेल। एसीफेल सिरप हर बंदा यूज़ करे, हर बंदा इस्तेमाल करे। इंदा यूज़ करन दा तरीका मैं तो दसेना। इस्तेमाल करन दा तरीका क्या है और केरी बीमारी कीते हैं, केरे मसले कीते हैं, ये इस्तेमाल की वेनी है। जी दोस्तों, अगर मेरे चैनल ते तुम न्यू हुई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल के निशान को प्रेस कर दो कि मेरी नवी वीडियो आने वाली तुहाडे तक पहुंच सके। जी दोस्तों, एसीफेल सिरप अगर तुहाकू खांसी है, गले विच खराश है, साह घिनण च मसला थीने, बगला में, ते तुसां एसीफेल सिरप इस्तेमाल कर सकदे वे। एसीफेल सिरप इस्तेमाल करन दा तरीका यह है। अगर छोटे बच्चे हैं 2 साल को होते हैं 12 साल ताईं, अगर 2 साल का बच्चा है तो उनके कि आधा चम्मच सवेरे, आधा चम्मच दोपहर का, आधा चम्मच शाम का। अगर 4 साल का बाल है तो उनके कि 1 चम्मच सवेरे, 1 चम्मच दोपहर का, 1 चम्मच शाम का। अगर 12 साल को उत्ते है तो उनके कि 2 चम्मच सवेरे, दोपहर, शाम, 3 टाइम इस्तेमाल करने। इस सिरप का इस्तेमाल करने का तरीका यो है। अगर मजीद अखी विचों पानी आउंदे, गले में खराश बहुत ज़्यादा थीनी है तो नाल ये सिरप इस्तेमाल करनी है, टी डे सिरप। सिरप का नाम है टी डे। टी डे अगर तुहाडे जिस्म दे उत्ते एलर्जी होवे उक भी वन को ख़त्म कर देनी है। तुहाडे गले में खराश है, नज़ला है, जुकाम थिया खड़े, ये सिरप को ख़त्म कर देनी है। इंदा इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि बड़े बंदे की 1.5 चम्मच सवेरे, 1.5 चम्मच शाम का। अगर छोटा बच्चा है तो उनके की चम्मच का त्रीजा हिस्सा सवेरे, त्रीजा हिस्सा शाम का देवड़े। जी दोस्तों, ये साइड इफेक्ट भी है। इनका मसला ये है कि अगर तुसा ये सिरप टी डे को इस्तेमाल करने वेते हैं, इस्तेमाल करने के दौरान तुसा इको सिरप यानी कि तुसा सुबह पी की देवे 2 चम्मच, उनके बाद तुसा थोड़ा सुकून कर गिन सो, क्योंकि गैस देनी है। कोई सवारी वगैरह नहीं चलावनी तुसा, कोई अगर मशीन चलाने वे मशीन नहीं चलावनी, ये गैस देनी है। ये ना होवे उनकी वजह को तो कोई नुकसान पहुंचे। अगर तुसा सिरप यूज़ नीवे भी करना चाहने, अगर तुहाडे घर के अंदर अदरक का कावा बना को तुसा वो पी सकते वे। पुदीना है, पुदीने का कावा बना को वो तुसा पी सकते वे। अगर जुशांदा है, जुशांदे का तुसा कावा बना को पी सकते वे घर के अंदर। अगर ग्रीन टी है, ग्रीन टी भी तुसा इस्तेमाल कर सकते वे। अदरक का कावा दोस्तों सिरप को भी ज़्यादा उनका रिजल्ट है, ज़्यादा फायदेमंद है। अगर तुहाडे गले दे विच खराश थीनी खड़ी है, नज़ला है, तो तुसा अदरक का कावा इस्तेमाल किया करो। अगर तुहाडे घर के अंदर फूदना है तो तुसा उदा भी कावा इस्तेमाल कर सकते वे। जीक थई खड़ी है, गले विच खराश है, बगला में खांसी, खुश्क है या बगला वाली खांसी है, तुसा इन 2 चीज़ें का इस्तेमाल कर सकते वे। वाल दोस्तों, तुसा ग्रीन टी का भी इस्तेमाल कर सकते वे। वो भी तुहाडी गले की सोजिश, अगर गले थे खड़न, कोई चीज़ खाओंदे वे पींदे वे, हूँ टाइम तो आपको खांसी आ वेनी है या तुहाडे गले दुखदन, तुसा ग्रीन टी का इस्तेमाल कर सकते वे। बीमार है 3 दफ़ा।